नंबर सिस्टम से रेलवे का झंडू सवाल, लेकिन हर शिफ्ट में है, क्या करें, सीखना तो पड़ेगा। संख्या दी हुई है आपके सामने, अगर संख्या के प्रत्येक विषम अंक में ऑड नंबर में 1 जोड़ दिया जाए और ईच इवन नंबर प्रत्येक सम अंक में 2 घटाया जाए, तो इस प्रकार बनी संख्या में बाएं से तीसरे और दाएं से तीसरे अंकों का योगफल कितना होगा। भाई जितनी जरूरत उतने पे ध्यान दो। ये बाएं से तीसरा अंक है और ये राइट साइड दाएं से तीसरा अंक है। ये ऑड है मेरे प्यारे भाई, 3 3 में 1 जोड़ना पड़ेगा 4। ये 8 इवन नंबर है, इवन नंबर में 2 घटाना पड़ेगा 6। ये अंक बन जाएंगे और इनका योगफल कितना आ जाएगा 10। बताओ जी क्या पूछा था, क्या मकसद था एग्जामिनर का, पता नहीं, ये आप करके दिखाओ हमें।